सवात और गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला सवात और गिरदोनवा के इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक सवात और गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिनकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 4.7 रिकॉर्ड हुई। ज़लज़ला पैमा मरकज़ ने बताया कि ज़लज़ले की ज़ेरे ज़मीन गहराई 205 किलोमीटर थी। ज़लज़ले से किसी किस्म के जानी और माली नुकसान की इत्तला मौसूल नहीं हुई है। इससे कल 26 अप्रैल को भी सवात और गिरदोनवा के इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए थे, जिनकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 5 रिकॉर्ड की गई थी।